जितना मर्जी अमीर है, कोई जितना मर्जी गरीब है, सब एक ही पानी में से गुजर के जा रहे हैं। नेचुरल डिजास्टर में सब एक जैसी मुश्किलात का शिकार है। इस तरह की सिचुएशन से हमें रियलाइज होता है कि जिस माल और जिस दुनिया के सामान की खातिर हम हर तरह के जायज नाजायज हरबे इस्तेमाल करते हैं और दुनिया के सामान को जमा कर करके रखते हैं, उसकी क्या हैसियत है। दर्जनों और महंगी महंगी एशिया में से चंद एक गिनती की बुनियादी चीजें साथ लेकर जा रहे हैं। नेचुरल डिजास्टर्स हमें इस कदर नफसा नफसी में डाल देते हैं, तो सोचिए जरा कि उस दिन का क्या आलम होगा जिस दिन माँ को बच्चे की फिक्र नहीं होगी, औलाद को माँ बाप की फिक्र नहीं होगी। इस तरह के हालात से गुरो फिक्र किया गया कि ना तो हम यहाँ हमेशा के लिए ना दुनिया का साजो सामान। अल्लाह कुरान में फरमाता है ना कि बल तो उसिरून हयात दुनिया, मगर तुम लोग दुनिया की जिंदगी को तरजीह देते हो। वल आखिरतु खैरुम व अबका, हालांकि आखिरत बेहतर है और बाकी रहने वाली है। सो आखिरत हमेशा के लिए